Hello everyone, in this video lecture of digital communication, I am going to discuss matched filter. In this, I will discuss signal to noise ratio of matched filter, then I will discuss impulse response of matched filter. So start karte hain with signal to noise ratio. First of all, what is the meaning of matched filter? A matched filter is a linear filter designed to provide the maximum SNR. SNR means signal to noise ratio for a given transmitted signal. Why? If signal to noise ratio is maximum, तो probability of error क्या होगी? Minimum. If probability of error minimum होगी, तो obvious है कि जो transmitted signal था, receiver end पे जब वो receive हुआ, तो वो same होगा. Means कि उसमें noise कम होगा. Signal power ज़्यादा होगी in comparison to noise power. Means कि वो match करेगी with the transmitted signal. तो this is definition of matched filter. का block diagram draw करते हैं. फिर उसके बाद हम find out करेंगे SNR of matched filter. ठीक है, ठीक. तो suppose कि जो signal transmitter से transmit हुआ, that is SIT. ठीक, ये transmit हुआ channel पर. Channel पर इसके साथ क्या add होगी? Noise. Let this noise is NT. ठीक, now after addition of signal and noise, हमें signal क्या receive हुआ? RT. ये कहाँ receive हुआ? At the receiver end. Now at receiver end, this signal is passed through a filter, that is linear filter, which has impulse response of HT. Output of this filter, let output of this filter is YT. This output of this filter is applied to a sampler. मैंने यहाँ पे switch के form में एक sampler को show किया. यहाँ पे कितने पर होगा? Sampled at small t is equal to TB. ठीक है, bit duration पर sampled होगा. Now output of sampler pass to a decision device, or we can say threshold comparator. Now, this is threshold comparator, means कि ये comparison करेगा. अब जब comparison करेगा तो किन्हीं two inputs को compare करेगा. One input तो हो गई output of sampler, which is YTB. ठीक है, this is sampled output. Comparator compare करेगा with the threshold value. Let this threshold value is lambda. और यहाँ पर क्या मिलेगा हमें? Decision. अब हमारा जो decision होगा वो कैसे होगा? एक example लेके check करते हैं. Let this threshold value basically क्या होती है? जो भी हमारे two signals pass हुए उनका average. Suppose we have two inputs, 0 और 1. For 0 हमने voltage label define किया 0 volt, and for 1 हमने voltage label define किया 5 volt. तो now what is the threshold value? Threshold will be equal to 5 plus 0 divided by 2 is equal to 2.5. ये मैंने सिर्फ assume कर रही हूँ समझाने के कि what is the meaning. Now अब जो ये threshold की value यहाँ पे क्या होगी? 2.5. means कि output of sampler will be compared with 2.5 if output of sampler means YTB is greater than threshold, then result will be in favor of 1. And if YTB is less than threshold value, then result will be in favor of 0. ठीक, means कि suppose अगर हमारा 2.5 से ज़्यादा है तो हम consider करेंगे और हम receive करेंगे bit 1. If less than 2.5 volt है तो हम क्या receive करेंगे? 0. तो this is the working of this diagram. Now received signal है, received signal RT is equal to summation of this and this, means ki SIT plus noise signal. Now this signal is applied to the filter, then output of filter, humne isko kya liya hai? YT. Ye kya hoga? Iska and is impulse response ka convolution, means ki SIT plus NT convolve with HT. ठीक, now इस लाइन को हम क्या लिख सकते हैं? SIT convolve with HT plus N, this is H, NT convolve with HT. ठीक है, हम ये लिख सकते हैं this portion for signal and this portion for noise. ठीक है, T is work as input of sampler. तो अगर हम inputs में signal को देखें, पहले input signal को then noise को, तो what is the input of sampler? Input of sampler को हमने ले लिया YS, this portion को जो signal को carry कर रहा है, is equal to SIT convolve with HT, and जो noise को carry कर रहा है उसको हम लिखते हैं YNT is equal to small NT convolve with
एच टी, दीज आर द सेपरेट इनपुट्स ऑफ सैम्पलर, यहाँ पर सिग्नल एंड यहाँ पर नॉइज, प्लीज ये एच है, ठीक है। नाउ अब हम क्या करेंगे, अब हमें यहाँ पे कैलकुलेट क्या करना है, सिग्नल टू नॉइज रेशियो, वी आर कैलकुलेटिंग सिग्नल टू नॉइज रेशियो। तो सिग्नल टू नॉइज रेशियो का मीन्स क्या होता है, एस एन आर इज इक्वल टू सिग्नल पावर डिवाइडेड बाई एस एन आर, क्या होता है, एस एन आर इज इक्वल टू सिग्नल पावर डिवाइडेड बाई नॉइज पावर। तो नाउ हम क्या कैलकुलेट करेंगे, सिग्नल पावर एंड नॉइज पावर। तो फर्स्टली आई एम गोइंग टू कैलकुलेट नॉइज पावर। नॉइज पावर कैलकुलेशन जब हम करेंगे तो हमारे सबसे पहले क्या होगा, हमारे टर्म नॉइज वाले को लिख लेते हैं, मीन्स की दिस वन वाई एन टी इज इक्वल टू स्मॉल एन टी कॉन्वॉल्व विथ एच टी, ठीक है। नाउ फूरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ वाई एन टी विल बी इक्वल टू वाई एफ इज इक्वल टू एन एफ मल्टीप्लीकेशन एच एफ, यही होता है ना, ओके ये नॉइज का है, ये इम्पल्स का है एंड ये हमारी आउटपुट होगी, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फूरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ वाई एन टी। नाउ अब हमें क्या चाहिए, पी एच डी ऑफ आउटपुट नॉइज, ठीक, लेट पी एच डी ऑफ आउटपुट नॉइज इज जी एन जीरो, ठीक है, जी एन जीरो एंड दिस इज रिलेटेड विथ इनपुट नॉइज, पी एच डी मीन्स पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी एंड दिस इज रिलेटेड विद द इनपुट नॉइज पी एच डी, दिस इज रिलेटेड विथ पी एच डी, इनपुट पी एच डी में जी गिवन बाई जी एन जीरो एफ इज इक्वल टू जी एन आई एफ मोड ऑफ एच एफ होल स्क्वायर, वेयर जी एन आई इज इक्वल टू ईटा बाई टू फॉर मैच फिल्टर फिल्टर बिकॉज नॉइज इज वाइट नॉइज वाइट नॉइज एंड पी एच डी ऑफ वाइट नॉइज क्या होती है, पी एच डी अगर हम ड्रॉ करें वाइट नॉइज की, एट दिस एक्सेस एफ दिस एक्सेस पी एच डी, तो पी एच डी इज ईटा बाई, ठीक है, ये होती है इसकी पी एच डी, ठीक है। नॉइज पावर इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ पी एच डी ऑफ आउटपुट नॉइज, मीन्स की माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट जी एन जीरो एफ डॉट डी एफ, ठीक है, इंटीग्रेशन करेंगे। नाउ जी एन नॉट इज इक्वल टू दिस, तो दिस इक्वेशन कैन बी रिटन एज माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट जी एन आई f h f mod square df, ठीक है, तो दिस इज द इक्वेशन, ठीक। नाउ वी ऑल नो कि व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पी एच डी ऑफ इनपुट, दैट इज ईटा बाई टू, तो दिस इक्वेशन कैन बी रिटन एज पावर कैन बी रिटन एज ईटा बाई टू, ठीक है, इसकी वैल्यू को हमने लिखा और उसको बाहर लिया, इंटीग्रेशन माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट h f होल स्क्वायर डॉट डी एफ, तो दिस इज द नॉइज पावर, ठीक है। एस एन आर के लिए हमें नॉइज पावर मिल गई, अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, सिग्नल पावर। इनपुट ऑफ सैम्पलर क्या था हमारा, वाई एस टी इज इक्वल टू एस आई टी कॉन्वॉल्व विथ एच टी, ठीक है। तो नाउ अगर हम इसका फूरियर ट्रांसफॉर्म लेते हैं तो वी कैन राइट इट कैपिटल वाई एस एफ इज इक्वल टू एस आई एफ मल्टीप्लाइड विथ एच एफ, ठीक है। नाउ अब वाई एस का अगर हम इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म ले तो वी गेट वाई एस टी, तो क्या होगा, वाई एस टी विल बी इक्वल टू इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ वाई एस एफ, ठीक है। नाउ अब इनवर्स ट्रांसफॉर्म का क्या फॉर्मूला होगा, यहां से हमारा फॉर्मूला हो जाएगा, दिस इज इक्वल टू माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट वाई एस एफ ई टू द पावर जे टू पाई एफ टी डॉट डी एफ। नाउ पुट द वैल्यू ऑफ वाई एस एफ इन दिस इक्वेशन, तो वाई एस टी विल बी इक्वल टू माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट एस आई एफ एच एफ ई टू द पावर जे टू पाई एफ टी डी एफ, डन। तो दिस इज द इक्वेशन। नाउ अब हम इसको और अगर सॉल्व करते हैं, स्मॉल टी इज इक्वल टू टी बी, मीन्स कि अगर हमने उसको सैम्पल्ड किया तो हमारा सैम्पल्ड आउटपुट क्या हो जाएगा,
y s t will be equal to minus infinite to infinite s I f h f e to the power j 2 pi f t b dot d f. ठीक है, ये हमारी इक्वेशन हो जाएगी. ठीक, टीबी हमारा क्या है, टीबी लेके चलना, तो यहाँ पे भी हम टीबी लिखेंगे. ठीक, ये हमारी इक्वेशन होगी किसकी, हमारी सैंपल आउटपुट की. नाउ अब हमें क्या चाहिए, सिग्नल पावर. तो सिग्नल पावर विल बी इक्वल टू मोड ऑफ वाई एस टीबी. ठीक है, स्क्वायर ऑफ मोड ऑफ वाई एस टीबी. दिस इज द फॉर्मूला फॉर सिग्नल पावर. नाउ बाई यूजिंग दिस फॉर्मूला यहां क्या हो जाएगा, सिग्नल पावर, सिग्नल पावर will be equal to minus infinity to infinite mod of s I f h f e j 2 pi f t b dot d f mod square. ठीक है, ये हमें मिल गई सिग्नल पावर. दिस इज सिग्नल पावर. ओके, नाउ अब हमें क्या चाहिए, एस एन आर. तो एस एन आर क्या था, इसको अगर हम डिफाइन कर दें बाई एस पी, तो एस एन आर विल बी इक्वल टू सिग्नल पावर. अभी हमने लिखा था सिग्नल पावर डिवाइडेड बाई नॉइज पावर, मीन्स दिस विल बी इक्वल टू एस पी डिवाइडेड बाई एन पी. गामा इज ऑल्सो डिफाइंड बाई गामा स्क्वायर, वेयर अगर हम सिर्फ गामा की बात करें तो गामा इज द फिगर ऑफ मेरिट विच इज द रेशियो ऑफ सिग्नल वोल्टेज टू नॉइज वोल्टेज. ठीक, बट हमें यहाँ पे किसकी बात करनी है, सिग्नल टू नॉइज रेशियो की. तो दैट विल बी द सिग्नल पावर डिवाइडेड बाई नॉइज पावर. एस एन आर इज इक्वल टू गामा स्क्वायर विल बी इक्वल टू दिस डिवाइडेड बाई दिस. ठीक है, सिग्नल पावर डिवाइडेड बाई नॉइज पावर. तो हमारा ये इक्वेशन क्या हो जाएगी, सिग्नल पावर हमारी क्या है, मोड माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट एस एफ एस आई. ठीक है, एस आई एफ एच एफ ई टू द पावर जे टू पाई एफ टी बी डॉट डी एफ होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय, यू कैन राइट माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट ईटा बाय टू, और यू कैन राइट जी एन आई पी एस डी ऑफ इनपुट नॉइज एच एफ होल स्क्वायर मॉड स्क्वायर डॉट डी एफ. ठीक है, पार्ट्स इन इक्वेलिटी स्टेट्स दैट गिवन आर्बिट्री कॉम्प्लेक्स फंक्शन एक्स एफ एंड वाई एफ ऑफ कॉमन वेरिएबल एफ, अगर दोनों के वेरिएबल सेम होंगे तो व्हाट इज द रिलेशनशिप, रिलेशनशिप इसकी होती है मॉड ऑफ माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट एक्स एफ वाई एफ डॉट डी एफ मॉड का स्क्वायर will be less than equal to minus infinite to infinite mod of xf square dot df multiplied with minus infinite to infinite yf mod square dot df. So this is the square's inequality state, means ki iske accordingly agar hum do functions ko मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो दैट विल बी लेस देन और इक्वल टू द मल्टीप्लीकेशन ऑफ मॉड ऑफ इंडिविजुअल. ठीक है, इंडिविजुअल के मॉड के इक्वल होगा, वेयर वाई एफ विल बी इक्वल टू के कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ऑफ एक्स. ठीक है, एंड के इज द आर्बिट्री कॉन्स्टेंट, दिस इज कॉन्स्टेंट एंड दिस इज कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ऑफ एक्स एफ. नाउ बाई यूजिंग दिस by using Squier's inequality, now this equation can be written as S n r is equal to, हम इस mod को अलग लेंगे, इसका mod अलग लेंगे, means की mod of minus infinite to infinite S i f dot d f mod square multiplied with mod of minus infinite to infinite h f e j 2 pi f t b dot d f square divided by, this equation can be written as eta by 2 iski value minus infinite to infinite mod of h f whole square mod ka square dot d f. theek hai, now
Now this equation can be written as SNR is equal to integration of mod of SIF mod square dot df and multiplied with this. तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा minus infinite to infinite e to the power j 2 pi ftb is equal to 1. तो ये हो जाएगा mod of HF whole square dot df divided by eta by 2 minus infinite to infinite HF mod square dot df. ठीक है. तो now यहाँ पर इसको हम क्या लिख सकते हैं this divided by this ये equal to क्या हो जाएगा 1. तो now this was XF and this was YF for this formula. ठीक है. क्लियर है. अभी से हमें जरूरत पड़ेगी. ठीक है. एस एन आर ये हो गया. नाउ आफ्टर दिस एस एन आर विल बी इक्वल टू इट कैन बी रिटन एज 2 बाई ईटा. ठीक है. इंटीग्रेशन माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट मॉड एस आई एफ होल स्क्वायर डॉट डी एफ. ठीक है. नाउ अब हम क्या यूज कर देंगे पार्सेवल्स थ्योरम. ES means symbol energy is equal to integration minus infinite to infinite mod of SIT whole square dot DT will be equal to integration of square of signal mod of signal square dot DF. ठीक है. तो now अब हम इसको क्या लिख सकते हैं bit energy means कि SNR is equal to 2 by eta. इसको हम क्या लिख देंगे इस पूरे portion को E S. ठीक है. तो नाउ व्हाट इज द इक्वेशन फॉर SNR. SNR इज इक्वल टू 2 ईटा ई एस. नाउ दिस इज द सिग्नल टू नॉइज रेशियो ऑफ मैच फिल्टर. बाय यूजिंग इनइक्वालिटी हमने लिया था वाई एफ इज इक्वल टू के कॉम्प्लेक्स कंजुगेट ऑफ एक्स ऑफ एफ. ठीक है. ये हमने लिया था. नाउ इन दिस फॉर्मूला वाई एफ इज इक्वल टू हमने लिया था एच एफ ई टू द पावर जे टू पाई एफ टी बी एंड एक्स एफ वो एक्स एफ इज इक्वल टू एस आई एफ. ठीक. नाउ पुट दीज वैल्यूज इन दिस इक्वेशन. तो ये क्या हो जाएगी हमारी वाई एफ इज इक्वल टू अगर हम यहाँ पर वैल्यू को पुट करें तो वाई एफ की वैल्यू क्या है एच एफ ई टू द पावर जे टू पाई एफ टी बी इज इक्वल टू के कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ऑफ एस आई एफ. ठीक है. ये हमारी इक्वेशन हो जाएगी. नाउ अगर हमें एच एफ लिखना है तो हमारा एच एफ क्या हो जाएगा इसको हम इस साइड ले जाएं तो एच एफ विल बी इक्वल टू के एस आई कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट एफ दिस वैल्यू को इस साइड ले जाएंगे तो ई माइनस जे टू पाई एफ B. ठीक है. टेक इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म ऑफ दिस इक्वेशन. ठीक है. तो इस इक्वेशन का अगर हम इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म लेंगे तो हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी एच टी विल बी इक्वल टू के माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट एस आई कॉम्प्लेक्स कंजुगेट एफ ई टू द पावर माइनस जे टू पाई एफ टी बी डॉट ई जे टू पाई एफ टी डॉट डी एफ के माइनस इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट एस आई कॉम्प्लेक्स कंजुगेट एफ ई की पावर माइनस जे टू पाई एफ दिस इज कॉमन तो यहाँ से क्या आएगा टी बी यहाँ से क्या आएगा माइनस टी डॉट डी एफ. ठीक है. फिजिकल रियलाइजेशन फॉर फिजिकली realization alter will have an impulse response which is real means SIF will be equal to SIF H T will be equal to K minus infinite to infinite S I F e ki power minus J 2 pi F T B minus T D F. जब हम इसका inverse Fourier transform लेंगे तो हमें क्या मिलेगा H T
इज इक्वल टू के एस टी बी माइनस टी इज द इम्पल्स रिस्पॉन्स ऑफ मैच फिल्टर. ठीक है, ठीक है, हमने क्या दिया यहाँ पर, एस आई टी किसको अप्लाई किया, मैच्ड फिल्टर. ठीक है, आउटपुट पर हमें क्या मिलेगा, वाई टी. इस मैच फिल्टर का इंपल्स रिस्पॉन्स क्या होगा, एच टी मीन्स दिस वन. वाई टी विल बी इक्वल टू एस आई टी कॉन्वॉल्व विथ इंपल्स रिस्पॉन्स एच टी एंड क्या हो जाएगा फिर, वाई टी इज इक्वल टू, अगर हम इसकी वैल्यू पुट कर दें तो दिस विल बी एस आई टी मल्टीप्लाइड विथ के एस टी बी माइनस टी. एस आई टी इज डिफरेंस ऑफ टू सिग्नल एस वन टी माइनस एस टू टी, देन एच टी विल बी इक्वल टू के अंडर ब्रैकेट एस वन टी बी माइनस टी माइनस एस टू टी बी माइनस टी